माई ऑडिबल? प्लीज रिप्लाई इमिडिएटली. यस सर. ओके गुड. इन प्रीवियस क्लास वी हैव डिस्कस्ड द डिफरेंस बिटवीन सॉर्ट एंड सॉर्टेड मेथड. आई थिंक ऑल ऑफ यू अंडरस्टैंड इट. इज देयर एनी डाउट? आई हैव एक्सप्लेन्ड इट विद एन एग्जाम्पल. Sort and sorted method, it is very important for the examination. Please go through it. And this topic we are actually discussing in the previous class, min max sum function. So see, min max and sum functions takes list sequence and in it, like 10, 20, 12, 30, 90, and 100. Now, if suppose we want to find the minimum value, so for that we need to write print min and then in bracket L. If we execute it, so it will print 10 as a result because 10 is the minimum value. At the same time, if we want to print the maximum value or we want to get the maximum value for that from the list, so for that we need to write print max and in bracket L. So min bracket L will find the minimum value, max will find the maximum value. Here 100, in this case 100 is the maximum value that is given in the list. For example, if we modify something in this list, suppose instead of 90 I'm typing 900. And I'm executing this code again. Now you can see we have 900 as an output, and this one is now the highest value. Now, if we want to find the sum or additive value of the series, so at that time we just need to write print and then sum in bracket L. It will display the sum value, that is additive value of the entire series. So students, in some cases it is required to find the minimum, maximum or additive value of the series. So for that we use min, max and sum function respectively. Is it clear, students? Please reply immediately so that we can start the next topic. Yes, sir. Okay. Now moving forward, here is a list of functions that you have already gone through. So the summary list of manipulation methods and functions are given here. And please, it is your task to make it on a sheet of paper and paste it somewhere in your room. So that whenever you go through, whenever you see this, you will have an idea about what are the different functions and eventually you learn it. Because these functions are very important for class 11th and for class 12 also. Because in board examination, you are going to get at least 2 to 4 marks on the basis of these functions only. So one by one, I'm going to explain once again. The first one is len function. Len function is used to find the length of the list. That means the number of elements that is already there. So it will find the number of elements in the list. Now list bracket sequence. It is used to convert whatever value you are having in the form of list. So for example, if suppose you are writing x is equals to list, and in bracket in single quote or in double quote you have written some name like army. So at that time x will become a list which contain a, r, m and y as a value. Now list dot index will return the index of the item which is given here. And I think append, extend. So the difference between append and extend, I think it is clear to you all. Can anyone explain what is the difference between extend and expand and append? Anyone from your side, students? Shreya, Nandita, Gunjan, Aryan, anyone? Can explain the difference between extend and append? In what case we use extend and in what case we use append? These are the students that are joined me online.
but please reply, students. Who is Oppo F9? Student, don't log in with your default name. Please try to write your name and then join. Students, am I audible? Yes, sir. Then please reply. अगर नहीं जानते हो तो प्लीज बोल दो कि सर आई एम नॉट श्योर, आई एम नॉट क्लियर, सो दैट आई कैन एक्सप्लेन वंस अगेन. आई एम वेटिंग फॉर योर रिप्लाई. ओके, लेट मी एक्सप्लेन. Append and extend method. Both methods are used to add element to an existing list and at the end. Where append method is used to add a single element in the list. In case of extend method, we can add multiple element in the list at the same time. That means in one go, ek bar mein, agar hum extend ka use karenge, to we can add multiple element. Agar hum append ka use karenge, to we can add a single element only to the list. Is it clear now? अब clear है, students please reply. Yes. Okay. And next method is insert method. So insert method is used to insert an element at any arbitrary position. First we need to give the position and then we need to give the item which we want to insert. Okay? So इसको मैंने बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया था. आप लोग अगर ऑनलाइन क्लास में हो या वीडियो देख सकते हो, यूट्यूब पे वो अवेलेबल है, कि हाउ वी कैन ऐड एलिमेंट विद द हेल्प ऑफ इंसर्ट मेथड. नाउ नेक्स्ट वन इज पॉप मेथड. तो पॉप मेथड इज यूज्ड टू डिलीट एलिमेंट फ्रॉम द लिस्ट. रिमूव मेथड इज ऑल्सो यूज्ड टू रिमूव एलिमेंट फ्रॉम द लिस्ट. ठीक है. And clear method is also used to remove element from the list. लेकिन pop और remove के बीच में difference मैंने उस समय आपको explain किया था, उसे देख लीजिएगा. Pop index के आधार पे remove करता है और remove method value के आधार पे remove करता है. पहले value हम pass करते हैं, उसको search करता है, and then it will get removed from the list. And clear method will be used to remove entire element from the list. इसमें एक चीज और होती है, मैंने बताया था del एक कीवर्ड होता है, हम यूज करते हैं del एंड देन लिस्ट नेम उसमें. और अगर हम रिमूव और हम क्लियर मेथड यूज करते हैं, उनमें दोनों में डिफरेंस. जैसे क्वेश्चन कभी पूछ दिया गया कि व्हाट सपोज दैट देयर इज अ लिस्ट l एंड वी आर इश्यूइंग कमांड del l और l डॉट क्लियर, देन व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन बोथ ऑफ देम. कैन एनीवन एक्सप्लेन? Anyone from your side? Del if we use the. Yes, please go on. So if we use the del statement, the list will not exist. It will, all the contents will get clear. Along with that, the list will also not exist. But when we use the clear method, the list will exist. Okay, very good. When we use clear method, all element of the list get deleted, but list exist in empty form. But in case of del command, the entire list will be removed from the computer. That means the list is not going to exist. Then reverse method is used to reverse the element of the list, and sort method is used to arrange the element of the list in ascending or descending order. इसमें मैंने ये भी बताया था कि sort में bracket में reverse is equals to अगर हम true कर देते हैं तो ये descending order में sort करता है, और अगर reverse is equals to false करें या ऐसे ही छोड़ दें तो ये ascending order में sort करता है. And then sorted function है, तो sorted function here we need to pass the sequence and reverse is equals to false, तो ये इस तरीके से काम करेगा, ये भी sort करता है. लेकिन सॉर्ट और सॉर्टेड में बेसिक डिफरेंस क्या है कि सॉर्ट मेथड इन प्लेस मॉडिफिकेशन करता है, मतलब जिस लिस्ट पे हम काम कर रहे हैं वो लिस्ट ही सॉर्ट हो जाएगी,
लेकिन सॉर्टेड मेथड क्या करता है, लिस्ट को शॉर्ट करके एक नई लिस्ट क्रिएट करता है, उसे हमें किसी और लिस्ट में असाइन करना होगा, देन वी विल गेट द शॉर्टेड रिजल्ट। जैसे अगर एक लिस्ट L है, अगर हम उसे सॉर्ट करना चाहते हैं, L में ही सॉर्ट करना चाहते हैं तो हम शॉर्ट मेथड यूज करेंगे, या L लिस्ट को हम M में असाइन करना चाहते हैं, इन प्रोसेस हम सॉर्ट भी करना चाहते हैं, देन वी यूज सॉर्टेड मेथड। And finally, we are having min, max, and sum function, which I have explained today to find minimum, maximum, and additive value of the list. Now, moving forward, अब देखिए उसी चीजों को एक-एक करके explain किया है कि suppose a list can contain list as element 2, मतलब एक list में एक list as an element भी हम contain कर सकते हैं, तो ऐसी जो list होती है, that is known as listed list. For example, student, suppose that we are having a list L1 which contains some element like 10, 20. We are also having a list L2 and it contains element 30 and 50. And we are also having another list L3 is equals to 90, 100. Now, if suppose we are writing L is equals to bracket L1, comma L2, comma L3. And if we try to print L, तो बच्चों यहाँ देखो कि L1, L2, L3, these are the three list. And eventually we have written L is equals to L1, comma L2, comma L3. That means we are creating a list of list. And if we try to print L, we will get the result like this. Here we are getting a nested list as a result. So, yahan pe agar hum kahe ki what is the length of L? Student, please reply. If we suppose we are writing print and in bracket length of list L. और यहाँ पे हम alien function use करें, alien bracket में L pass करें, तो student what would be its result? Can anyone tell me? Yes sir, 3. Very good. Here we can see कि the number of elements that are there in the list are 6, but actually the length of list L is 3. Why? Because it is an example of nested list. और nested list के case में ऐसे ही इसको हम रेफरेंस करते हैं। और अगर मान लो हमें इंडिविजुअल एलिमेंट को एसेस करना हो, जैसे इस 10 को एसेस करना होगा, तो इसको हम लिखेंगे L ब्रैकेट में 00। अगर हमें इसे एसेस करना होगा तो इसको हम बोलेंगे L01, इसे बोलेंगे L10, इसको बोलेंगे L11, ये L20 और ये L21। तो जब भी हम एसेस करेंगे तो ये भी आप याद रखिएगा, ये अक्सर पूछा जाता है एग्जाम में कि अगर हम यहाँ पे प्रिंट कर दें L0 को, तो ये प्रिंट करेगा 10 और 20 को, ठीक है। और अगर हम यहाँ पे प्रिंट करें L1 को, प्रिंट L1, तो इट विल डिस्प्ले 30 एंड 50 एज एन आउटपुट। बट अगर हम यहाँ पे L0 को रेफरेंस करेंगे तो इस केस में ये प्रिंट करेगा 10, और यहाँ पे अगर L10 को रेफरेंस करेंगे तो दिस विल प्रिंट 30। यू कैन सी बाय दिस एग्जांपल कैसे हो रहा है, ये देखो L00, तो ये L0 हुआ, और इस 0 के में जो ये 10 है इसका जो लोकेशन है वो है 0, तो ये हो जाएगा L00, और ये हो जाएगा L01, ये हो जाएगा L01, ये हो जाएगा L10, ये L11 एंड सो ऑन। तो इस तरीके से इसके एड्रेस को हम गेट करते हैं। नाउ मूविंग फॉरवर्ड, कि ये तो आप मेरे ख्याल से समझ सकते हो, इट इज वेरी इजी टू अंडरस्टैंड। तो सपोज दैट कि अगर हमारे पास एक लिस्ट है एलेक्स, और एलेक्स पे नंबर ऑफ एलिमेंट है 11, 1, 2, फिर यहाँ पे 3, तो वी आर हैविंग 3 एलिमेंट्स हियर, बट यहाँ पे आप देख सकते हो कि 3-4 एलिमेंट्स आर देयर इन लिस्ट एलेक्स।
एक 11 हो गया, एक 22 और 11 हो गया, और एक 11 44 33 एंड 11 और एक 15. नाउ व्हाट विल बी शोन इफ यू डिस्प्ले. तो ये इस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं. जैसे दे दिया एलेक्स 1, अगर एलेक्स 1 को रेफरेंस करेंगे तो क्या प्रिंट करेगा, ये हो जाएगा एलेक्स 0 11 और एलेक्स 1 की वैल्यू होगी 22, 11. तो इट विल प्रिंट 22, 11. अगर हम कहेंगे LX2, तो LX2 will display 11, 44, 33 and 11. Again, if we write LX11, तो LX11 will display 11 as a result. ये जो 11 है, इसको as a result print करेगा. LX20 की अगर हम बात करें, तो यहाँ पे आएंगे LX2 and 0 will return 11 as a result and so on. तो वही आप यहाँ पे देख सकते हो, इस तरीके से हम इसे रेफरेंस कर सकते हैं. अगर यहाँ पे देखो 3 लेवल की नेस्टिंग की गई है, तो इस केस में अगर आप इसको एसेस करना चाहते हो तो फॉर दैट यू नीड टू प्लेस 3 ब्रैकेट्स. जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमने लिखा है LX220, तो LX2 मतलब ये पूरा लिस्ट, इसमें 2 तो मतलब ये वाला जो ब्रैकेट में 33 एंड 11 आपको दिख रहा है, एंड 0 मीन्स 33. So is it clear, student? Or I'll explain with an example. Please reply. एक बार इसे फिर देख लो. तुम लोग इतना टाइम लगा रहे हो रिप्लाई करने में. प्लीज ट्राई, रिप्लाई जो होती है आपकी वो इमीडिएट होनी चाहिए. देखिए, अगर हमारे पास एक लिस्ट है, ये L is equals to, जैसे आपके बुक का ही एग्जाम्पल हम यहाँ पे कंसिडर करें, कि आपके बुक में आप देखो यहाँ पे दिया हुआ है एग्जाम्पल में 11, सॉरी वेट वन मिनट, आई नीड टू गेट दैट पेज फर्स्ट एंड देन आई एक्सप्लेन. ओके, नाउ सपोज वी आर हैविंग एलिमेंट 11 कॉमा ब्रैकेट 22, 11 कॉमा इन ब्रैकेट 11, 44 कॉमा देन इन ब्रैकेट 33, 11 एंड देन आफ्टर 2 ब्रैकेट्स वी आर हैविंग वैल्यू 15. सो सपोज दिस इज अ लिस्ट एंड नाउ इफ वी वांट टू प्रिंट, सी आई एम कॉपिंग इट from here and I'm taking it to Excel. So suppose we are having elements like 11, then 22, then 11, then 11, then 44, then 33, then 11, then 15. So ye jo pehla 11 hai, इसका एड्रेस है 0. ये जो 22 और 11 है, इसका कम्युलेटिव एड्रेस है, इन दोनों का कम्युलेटिव एड्रेस है 1. फिर ये जो इतने लिस्ट ऑफ एलिमेंट हैं, इनका कम्युलेटिव एड्रेस है आपका 2 एंड दिस वन गॉट्स एड्रेस 3. इसको मैं यहाँ पे इस तरीके से ले लेता हूँ so that you can easily get to know. Okay, now ये जो दो elements हैं, अगर इन दो elements को हम segregate करें तो इसका address होगा 0, इसका address होगा 1. फिर ये अगर इन elements को अगर हम यहाँ पे consider करेंगे, तो इस case में क्या है कि ये जो 11 है, यहाँ पे आप 11 देख सकते हो, 11 और 44 है, ये तो individual element है, तो इनका address हो जाएगा 1, 0 और 1. और इसका कम्युलेटिव एड्रेस होगा 2. नाउ फर्दर ये जो है हमारा 2, इसको भी आगे हम सेग्रीगेट करेंगे और इसका एड्रेस होगा 0 और 1. तो स्टूडेंट इस तरीके से ये जो लिस्ट है वो हमारी एग्जिस्ट कर रही है. मैं इसको थोड़ा बोल्ड कर देता हूं जिससे आप इसको समझ सको. तो ये जो 11 है, इसका एड्रेस होगा L0. अगर हम 22 और 11 दोनों को रेफरेंस करना चाहते हैं, तो इसको हम रेफरेंस करेंगे L1 से.
अगर हम केवल 22 इस 22 को रेफरेंस करना चाहते हैं तो उसको हम बोलेंगे एल वन जीरो, ये इस 11 का एड्रेस है एल वन वन, इस 11 का एड्रेस है एल टू जीरो, इस 44 का एड्रेस होगा एल टू वन, इस 33 का एड्रेस होगा एल टू, पहले ये टू एल टू टू जीरो, इस 11 का एड्रेस होगा एल टू टू वन, और इस 15 का एड्रेस होगा एल थ्री। तो अगर आप इसको एसेस करना चाहते हैं, इन एलिमेंट्स को एसेस करना चाहते हैं, तो आप कैसे करेंगे वो मैं आपको बता रहा हूं कि अगर हमने लिखा प्रिंट एल ब्रैकेट में टू, तो अगर हम एल टू को एसेस करें तो इस केस में आपको मिल रहा है 11, 44, 33 एंड 11, मतलब ये पूरा सेट आपको एज अ आउटपुट मिल रहा है। अब अगर हम एल टू वन को रेफरेंस करें तो कोई बता सकता है मुझे क्या आउटपुट मिलेगा? एनी वन? आउटपुट सर 11। गुड। So I can see ki you are responding, you all are responding. That means it is clear to you all. So this is the way, student, by which we can assess individual elements of a nested list. Agar yahi pe, agar maan lo ye 11 ke jagah pe, yahan pe ek aur list hum de dein, aur yahan pe hum de dein 90 and 25, aur ab is 25 ko hum assess karna chahte hain, to us case mein hume kya karna hoga? Ek aur bracket lagana hoga. तो देखो इसका एड्रेस होगा ये L2 हो गया, ये पूरा 2 को रेफरेंस कर रहा है, ये इस 2 को रेफरेंस कर रहा है, और ये इस 1 को रेफरेंस कर रहा है, और इसमें अगर 25 एसेस करना है तो फिर हमें देना होगा 1। अब इस केस में इट विल प्रिंट 25 एंड इफ यू राइट 0 हियर तो दिस विल प्रिंट 90 एज अ आउटपुट। तो जैसे जैसे हमारे लिस्ट में नेस्टिंग बढ़ती जाती है वैसे वैसे इसको प्रिंट करने के लिए आपको उतने ही ब्रैकेट्स लगाने होते हैं। इसको करने का, सॉल्व करने का एकदम सिंपल तरीका यही है, जैसा मैंने अभी यहाँ पे ड्रॉ किया है वैसे ही आप अपने कॉपी में, जैसे एग्जाम आप में लिखने जा रहे हो तो आपने क्या करना है कि ऐसे ही उसको ड्रॉ कर देना है, उसमें एड्रेसेस को आपको वन बाई वन पॉइंट करके लिख लेना है, एंड देन यू गो टू द आंसर्स। बिकॉज इफ suppose in examination it is coming, so it is come going to come for 1 mark, and for 1 mark question you can give 1 or 2 minutes, okay, for the examination. So that is why it is said ki try to make this kind of diagram and then get the address, because agar thoda sa bhi ek bracket bhi idhar udhar ho jaoge to aapko result proper nahi milega. Now moving forward, next topic is working with list manipulation. Again वही चीजें यहाँ पे revise की जा रही हैं कि working with list manipulation में पहला है appending element to a list. So if suppose we want to append element to a list, the first thing is appending a single element to the list. I think ये मैंने आप लोगों को पहले भी बता चुका हूँ कि how we can append element to the list. We just need to write l dot append and then item. The item or the value that we are appending will got append to the list at the end. Just example hai ki LST1 is equals to 10, 12, 14 tha, and we are writing LST1 dot append and 16. So 16 will be appended at the back. That means now the element of the list will become 10, 12, 14 and 16. Is it clear? Yes, sir. I have already explained it. तो वही चीजें आप देखो, जो जो आप पहले पढ़ चुके हैं वही चीजें रिपीट हो रही हैं, तो मैं बस यहीं पे आपको डिस्प्ले करता चल रहा हूँ, मतलब दिखाते चल रहा हूँ। नाउ नेक्स्ट है अपेंडिंग अ लिस्ट ऑफ एलिमेंट टू अ लिस्ट, मतलब हमें एक लिस्ट ऑफ एलिमेंट को एक लिस्ट में असाइन करना है, अपेंड करना है, तो फॉर दैट वी नीड टू यूज एक्सटेंड मेथड। दैट मीन्स वी कैन नॉट यूज अपेंड मेथड। अपेंड अगर हम यूज करेंगे तो नेस्टेड लिस्ट बन जाएगा, ठीक है, लेकिन एक लिस्ट को हमें दूसरे लिस्ट में इंसर्ट कर देना है, एक तरीके से अपेंड कर देना है एट द एंड, so for that we use extend method. So the append method added a single element to the list. To append a list of element to an existing list you can use another method called extend. So
So the syntax is L dot extend and then list of elements. So for example, suppose we are having a list val which contain element like 17, 24, 15 and 30. Now we are writing val dot extend 34 comma 27. So at that time we are going to get this list as a result. So I think this is also clear to you, or else I'll explain with an example. Is it clear, students? Yes, sir. Okay. Now one question is given, program 6.4. Dekho, write a program that asks the user to input a number, a list to be appended to an existing list. Whether the user enters a single number or a list of number, the program should append the list accordingly. मतलब आपको क्या करना है, यूजर से एक नंबर इनपुट कराना है. अगर हम सिंगल नंबर इनपुट करें तो भी ये एलिमेंट ऐड कर ले, और अगर हम मल्टीपल एलिमेंट्स ऐड करें, मल्टीपल एलिमेंट्स इनपुट करें तो भी ये हमारे लिस्ट में एलिमेंट्स को ऐड कर सके. तो आप देख सकते हो यहाँ पे my L नाम का एक लिस्ट है जिसमें पहले से ऑलरेडी वी आर हैविंग 246. नाउ प्रिंट एग्जिस्टिंग लिस्ट, जो एग्जिस्टिंग लिस्ट है वो हमने प्रिंट कर दिया. Now we are writing n is equals to eval input enter a number or a list to be appended. Now if type n is equals to type bracket mein empty, so that is if a list is input my dot extend n, else if type n is equals to type bracket mein 1, that is ye kya check kar raha hai ki integer type agar ho to my lel dot append n, else print enter an integer or a list, print append list is my l. तो जैसे अगर इसको समझना चाहते हो तो आप ऐसे समझो कि अगर हम कभी यूज करते हैं प्रिंट ब्रैकेट में टाइप, ब्रैकेट में हमने केवल एक ब्रैकेट लगा दिया, यहाँ पे इसके ब्रैकेट में हमने एक ब्रैकेट पास कर दिया. अब अगर हम इसको प्रिंट कराएं तो ये प्रिंट करेगा कि क्लास लिस्ट. तो जो टाइप फंक्शन होता है स्टूडेंट, वो टाइप बताता है कि जो वैल्यू हमने इनपुट की है उसका टाइप क्या है. तो अगर हमने यहाँ पे एक ब्रैकेट लगा दिया है तो ये पास कर रहा है कि इसका टाइप लिस्ट है. अगर हम वन दे देते हैं और हम इसको प्रिंट कराते हैं तो ये बता रहा है कि ये इंटीजर टाइप का है. तो अब इसी लॉजिक का यूज करके हमें प्रोग्राम बनाना है. तो सपोज करो हमने एक लिस्ट बना ली L, और इनिशियली इसमें कुछ एलिमेंट्स ऐड कर दिए जैसे 1, 2, 3, ठीक है. इस लिस्ट को प्रिंट कर दिया कि द एग्जिस्टिंग एलिमेंट्स ऑफ लिस्ट इज इक्वल्स टू, यहां पे हमने प्रिंट कर दिया L को. तो अगर इतना ही हम रन करा के देखें तो आप देख सकते हो कि जो एग्जिस्टिंग एलिमेंट है वो हमारे डिस्प्ले हो रहे हैं. अब हमको इनपुट कराना है, तो इनपुट कराने के लिए एक वेरिएबल ले लिया x, और यहाँ पे eval फंक्शन का यूज किया. eval क्या करता है, evaluate करता है कि जो हम वैल्यू पास करें वो जिस टाइप की होगी उस टाइप में वो उसको एज एन इनपुट ले लेगा. और यहाँ पे हमने दे दिया इनपुट input and in bracket enter an integer or a list of integers. ठीक है, अब अगर इतना हम दे दें और प्रिंट कर दिया हमने x को, ये अभी हम बना रहे हैं प्रोग्राम केवल चेक करने के लिए. बच्चों देखो ये हमारी लिस्ट यहाँ आ गई 1, 2, 3. अब यहाँ पे हम कह रहे हैं enter an integer or a list of integer. तो जैसे हमने केवल 5 किया तो ये 5 को एज एन इनपुट लिया. अगर हम इस प्रोग्राम को दोबारा से एग्जीक्यूट करें और हमने एक लिस्ट बना के और इसमें वैल्यू डाल दी 5, 6, 7, तो इस केस में आप देख सकते हो ये एक लिस्ट को एज एन इनपुट ले रहा है 5, 6, 7. ये बेनिफिट होता है अगर हम इवेल फंक्शन का यूज करते हैं. तो यहाँ पे मैंने प्रिंट स्टेटमेंट को हटा दिया और यहाँ हमने चेक किया इफ टाइप ब्रैकेट में एक्स, मतलब एक्स जो हमने इनपुट किया है, तो या तो हम इंटीजर इनपुट करेंगे और या तो हम लिस्ट इनपुट करेंगे. तो अगर हमने एल का एक्स का टाइप गेट किया
अगर वो इक्वल्स टू हो जाता है टाइप ब्रैकेट में वन के, तो टाइप ब्रैकेट में वन मतलब क्या होगा कि इंटीजर के, तो ऐसा इसका इस केस में ये ट्रू तब होगा जब हमने केवल एक इंटीजर वैल्यू इनपुट की है। तो ऐसे केस में क्या हो कि हम लिख दें L dot append bracket x, else if के लिए हम लिखेंगे elif type bracket में x is equals to हो जाए type bracket में एक bracket then L dot extend and then x and finally else print bracket please enter either integer or list and finally we take print after insertion list is equals to comma l। अब बच्चों अगर हम इसको रन कराएं और हमने यहाँ पे इनपुट किया 1 2 3, ठीक है, तो इस केस में आप देखेंगे कि 1 2 3 क्या है, इंटीजर है, तो उसको लास्ट में अपेंड कर दिया, रिजल्ट आ गया 1 2 3 और 1 2 3। तो ये 1 2 3 क्या है, एक इंटीजर वैल्यू थी जो हम ऐड कर रहे हैं। अगेन फिर देखिए अगर हमने यहाँ पे दिया 50, तो ये 50 ऐड हो जाएगा और एलिमेंट हो जाएंगे 1 2 3 and 50। अगेन हम अगर इसको एग्जीक्यूट करें एंड इस केस में अगर हमने मान लो यहाँ पे दे दिया ब्रैकेट लगा के 5, 6, 7, 8 ब्रैकेट क्लोज, अब अगर हम इंटर करें तो आप देखेंगे यहाँ पे अब कौन सा फंक्शन काम किया है। स्टूडेंट कैन यू रिप्लाई मी विच फंक्शन Sir, extend. Yes. In this case, extend method is working, and that is why we are getting 5, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8 as a result. Now, what happen if ki we are passing anything else, like Rohan? हमने Rohan pass कर दिया। अब इस केस में अब यहाँ पे आप देखोगे name error मिलेगा हमको। Rohan is not defined, इस तरीके से हमको output मिलेगा। या else अगर हम कुछ और यहाँ पे इनपुट करने की कोशिश करें, जैसे सिंगल कोट में हमने दे दिया रोहन, तो इस केस में आप देखेंगे वो एडिशन नहीं हुआ और यहाँ पे दे रहा है मैसेज प्लीज इंटर ईदर इंटीजर और लिस्ट। तो स्टूडेंट दिस इज अ वे बाय विच यू कैन डू दिस, बाय विच यू कैन एड एलिमेंट अकॉर्डिंग टू योर विल, अकॉर्डिंग टू योर चॉइस। इज इट क्लियर स्टूडेंट, ये प्रोग्राम क्लियर है आप लोगों को? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Now, moving forward, next topic है हमारा inserting an element in a list. So, if we want to insert an element in a list, so at that time we can use insert function. And in case of insert function, we first need to give index and then the item to be added to the list. For example, यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे है हमारा val. Val is equal to 17, 24, 15, 30, ये हमारी वैल्यू पहले से थी। नाउ अगर हमने लिखा val dot insert और यहां पे हमने पास कर दिया 2, 33, तो फर्स्ट ऑफ ऑल एट इंडेक्स नंबर 2 द वैल्यू 33 गॉट इंसर्टेड एंड नाउ वी आर गोइंग टू गेट 17, 24, 33, 15 and 30 एज अ रिजल्ट। अब इस केस में होता क्या है बच्चों कि ये जो हमारी वैल्यू होती है वो वहां पे जाके ऐड हो जाती है और बाकी जो वैल्यूज होती हैं वो एक एक प्लेस आगे बढ़ जाती हैं। तो दिस इज अ वे बाय व्हिच वी कैन ऐड एलिमेंट विद द हेल्प ऑफ इंसर्ट मेथड। नाउ नेक्स्ट थिंग इज मॉडिफाइंग और अपडेटिंग एलिमेंट टू अ लिस्ट। तो अगर मॉडिफाई करना है, इन प्लेस मॉडिफिकेशन करना है, तो वी जस्ट नीड टू राइट सिंपली बाय the list name and then in bracket index and then the new value, the list element got modified.
जैसे एक बार और मैं आपको इसे डिस्प्ले करके दिखा दे रहा हूँ कि अगर मान लीजिए कि वी आर हैविंग अ लिस्ट लाइक दिस L1 इज इक्वल्स टू 10, 20, 30, 40, ये हमारे पास एक लिस्ट है। अगर हमने यहाँ पे प्रिंट कर दिया L1 को और प्रिंट करेंगे, कंट्रोल इंटर करते हैं, शॉर्टकट होता है प्रिंट करने का, तो वी आर गेटिंग 10, 20, 30, 40 एज अ रिजल्ट। नाउ अब अगर हमें इंसर्ट करना है, जैसे अभी मैं बता रहा था इंसर्ट करना, तो इंसर्ट करना है तो हम लिखेंगे L1.insert, और अगर हमें 50 इंसर्ट करना है बट एट पोजिशन 2 इंसर्ट करना है तो हम लिखेंगे 2, 50, एंड देन अगेन आई एम प्रिंटिंग द लिस्ट लाइक L1। सो एट दैट टाइम आप देख सकते हो ये जो इंडेक्स नंबर 2 था, जैसे ये 0, ये 1, ये 2, तो इंडेक्स नंबर 2 पे हमारा 50 इंसर्ट हो गया। नाउ मॉडिफिकेशन की अगर हम बात करते हैं, मॉडिफाई अगर हम करना चाहते हैं, जैसे हम यहाँ पे ये जो 20 है इसको हटा के हम यहाँ पे 70 रखना चाहते हैं, इंसर्ट नहीं करना है, वी नीड टू मॉडिफाई इट। सो एट दैट टाइम वी नीड टू राइट L1 ब्रैकेट, अब 20 का इंडेक्स यहाँ पे हम पास करेंगे L1 इज इक्वल्स टू, मान लो अगर हमें 50 रखना है तो हम लिख देंगे L1 इज इक्वल्स टू 50, कंट्रोल इंटर। Now you can see 10, 50, 30 and 40. So here in this case we have modified the element of the list. So element modify करने के लिए हमको list का नाम देना होता है, फिर उसका index देना होता है, और is equals to we need to pass new value. The list will be modified accordingly. Now next thing is deleting an element from the list. So element को delete करने के कई सारे तरीके आपको बताए थे मैंने। पॉप मेथड यूज कर सकते हैं, रिमूव मेथड यूज कर सकते हैं, डिफरेंस भी बताया था कि पॉप मेथड विल रिमूव एलिमेंट अकॉर्डिंग टू द इंडेक्स एंड रिमूव मेथड विल रिमूव द एलिमेंट अकॉर्डिंग टू इट्स वैल्यू। अगर हम पॉप में इंडेक्स नहीं यूज करते हैं तो बाय डिफॉल्ट द लास्ट एलिमेंट ऑफ द लिस्ट गॉट डिलीटेड, बट रिमूव में यू नीड टू पास द वैल्यू इन ऑल द केसेस, अदरवाइज इट विल गिव यू एरर। So see, the index of an element is 1 less than its position, for a position 1 the index is 0 and so on. I think it is clear to you all. The syntax of using it is l.pop and in bracket index, where l is the list and index jo wo index hai jisko hum delete karna chahte hain. So for example, agar hum ek bar aur ise dekh le ki suppose that ki this is our list and we are writing l1.pop. So suppose if we have written l1.pop only, so at that time element 50, 40 will be deleted from the list, क्योंकि वो सबसे last में था। और अगर हम यहाँ पे l1.pop 2 देते तो इस case में ये 30 delete होता, क्योंकि ये 30 का index 2 है। अगर हम इसको run करा के देखें तो आप देख सकते हैं कि जो list के अंदर element है 10, 20 and 40 है, ठीक है। So I hope it is clear to you all and time is running out. So that's all for today. Any confusion, students? No, sir. No, sir. Okay. So we will start from this point onwards in next class. Okay. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir.